गरजती है क्योंकि बारिश कबूतर और तोते के घोंसले पर पड़ती है। छोटा घोंसला तूफान में हिंसक रूप से हिलता है। तोते शोर के बीच चहचहाते हैं, लेकिन कबूतर तूफान तेज होने पर डर जाता है। एक जोरदार आवाज गूंजती है और उनका घोंसला शाखा से गिर जाता है। अंधेरे में एक चक्करदार गिरावट, स्याही भरे आकाश के विरुद्ध पेड़ की सिलहूट झलकती है। उसकी पत्तियां रात की हवा में रहस्य फुसफुसाती हैं। चिंता मत करो, मेरे घोंसले में आओ, तोते ने ऊंचे पेड़ में सांत्वना देते हुए कहा। ऊंची शाखाओं में तोता और कबूतर ठंड से एक साथ सिमटकर गर्मी खिलती है। सूर्य की रोशनी छितराते बादलों से होकर गुजरती है, जो पत्तियों को एक जीवंत सुनहरे रंग से रंगती है। चलो एक साथ नया घोंसला बनाएं, तोते ने चहचहाते हुए कहा। उसकी आवाज नई आशा से गूंज रही थी। साथ में तोता और कबूतर शाखाओं और नरम पत्तियों को बुनते हैं, पहले से कहीं अधिक मजबूत आश्रय बनाते हैं। सीमा पर, जहां हरा भरा जंगल अंतहीन रेगिस्तान से मिलता है, एक शुतुरमुर्ग दौड़ता है, पंखों और महत्वाकांक्षा का धुंधलापन। शुतुरमुर्ग अपनी बेजोड़ गति से आश्वस्त परिदृश्य में दौड़ लगाता है। दूर एक कोमल एमू देखता है। उसकी बुद्धिमान आंखें शुतुरमुर्ग के क्षणिक प्रदर्शन को देख रही हैं। सहारा में एक भीषण धूल भरी आंधी चल रही है। आकाश रेत के घूमते बादलों से घिरा हुआ है, खोया हुआ और संघर्ष करता हुआ। एक शुतुरमुर्ग अंधा कर देने वाले तूफान के दिल में फंसा हुआ है। तेज हवा के खिलाफ मैं देखने के लिए संघर्ष करता हूं, खोए हुए शुतुरमुर्ग की बेतहाशा तलाश कर रहा हूं। शुतुरमुर्ग और एमू हरे भरे जंगल में आते हैं, तूफान के बाद नमी भारी होने पर आश्रय की तलाश में। शुतुरमुर्ग ने सोचा, आज तुमने मुझे सिखाया कि सच्चा दोस्त वही होता है जो मुश्किल वक्त में साथ दे। एमू ने जवाब दिया, दोस्ती में शुक्रिया की जरूरत नहीं होती, सिर्फ साथ निभाने की जरूरत होती है। जंगल जागता है क्योंकि एक मोर अपने इंद्रधनुषी पंखों का अनावरण करता है, जो अपने नृत्य से जंगल को मंत्रमुग्ध कर देता है। प्राणी रुकते हैं, उनकी आंखें जीवंत पंखों और लयबद्ध गति के तमाशे की ओर खिंची जाती हैं। पास ही एक मोरनी अपने बच्चों का मार्गदर्शन करती है, उन्हें जंगल की सिम्फनी के बीच उड़ान के रहस्य सिखाती है। सूर्य का प्रकाश जंगल के आवरण को भेदता है, जो जंगल के फर्श पर छाया का एक पैटर्न डालता है। एक मोरनी घबराहट से झाड़ियों को देखती है, खतरे को भांपते हुए। एक जहरीला सांप रेंगता है, उसकी जीभ हवा का स्वाद लेती है, वह एक तीखी चीख छोड़ती है। एक हताश रोना उमस भरी हवा में गूंजता है। चीख शिकारी नम जंगल में प्रवेश करता है, उसकी निगाहें घनी उलझी हुई पत्तियों से होकर गुजरती हैं। एक मोर इतराता है, उसके इंद्रधनुषी पंख धूप से चमकते हैं, जो शिकारी का उत्सुक ध्यान आकर्षित करते हैं। एक शिकारी की आंखों में एक शिकारी की चमक कठोर हो जाती है, क्योंकि वह साजिश रचता है, जीवंत हरियाली के बीच एक मौन जाल बिछाता है। धूप से भरी एक धूल भरी रसोई में दो तिलचट्टे, चंचल और भारी, एक टुकड़े की ओर दौड़ते हैं। चंचल घोषणा करती है, यह मेरा है, दूर रहो। एंटीना तेजी से फड़फड़ा रहा है, भारी पलटवार करते हुए कहती है, यह सबके लिए है, मेरा भी हक है। क्योंकि वे छोटी दावत पर भिड़ जाते हैं। एक रसोइया हाथ में झाड़ू लिए एक धूल भरी रसोई में प्रवेश करता है, जो साफ करने के लिए तैयार है। तिलचट्टे घबराहट में इधर उधर भागते हैं, पैरों और एंटीना की हलचल। तिलचट्टे इकट्ठा होते हैं, यह महसूस करते हुए कि एकता से अस्तित्व आता है। धूल भरी रसोई में चंचल चिपचिपे कॉकरोच के जाल को देखती है,
जो उसकी छोटी सी दुनिया में एक शांत अलार्म है। चंचल और भारी एकजुट होते हैं। उनका संयुक्त प्रयास आसन्न खतरे के खिलाफ जीवित रहने का एक नृत्य है। साथ मिलकर वे भागते हैं, चेतावनी देते हैं और खोजते हैं। उनका बंधन रसोई के खतरनाक कोनों में एक ढाल है,